खांसी के टॉप 5 प्रकार और उनके कारण जानिए आज ही। 5. हल्की खांसी जो सर्दी जुकाम के कारण होती है और आराम से ठीक हो जाती है। 4. एलर्जी से होने वाली खांसी जो अक्सर छींक और नाक बहने के साथ होती है। 3. धूल मिट्टी या प्रदूषण से होने वाली खांसी जो सांस लेने में तकलीफ दे सकती है। 2. धूम्रपान से होने वाली खांसी जो फेफड़ों को नुकसान पहुंचाती है और गंभीर होती है। 1. गंभीर और लगातार खांसी जो फेफड़ों या गले की बीमारी का संकेत हो सकती है, डॉक्टर से जांच कराएं। स्वस्थ रहिए। सही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।